क्या वासुकी इंडिकस टाइटेनोबोआ से बड़ा है? आज हम बात करेंगे वासुकी इंडिकस और टाइटेनोबोआ के बारे में। क्या आप जानना चाहते हैं कौन सा सांप बड़ा है? वासुकी इंडिकस एक काल्पनिक सांप है जो हिंदू पुराणों में मिलता है। यह कहा जाता है कि यह सांप इतना बड़ा था कि पूरे पर्वत को अपनी लपेट में ले सकता था। टाइटेनोबोआ वास्तविक सांप था जो लगभग 60 मिलियन साल पहले दक्षिण अमेरिका के जंगलों में रहता था। टाइटेनोबोआ की लंबाई 42 फीट तक होती थी और इसका वजन 100 और 135 किलोग्राम तक होता था। यदि हम वैज्ञानिक तथ्यों की बात करें तो टाइटेनोबोआ दुनिया का सबसे बड़ा सांप था जिसका कोई भी फॉसिल मिला है। वासुकी इंडिकस एक काल्पनिक सांप है और इसका कोई वैज्ञानिक सबूत नहीं मिला है। तो वास्तविक दुनिया में टाइटेनोबोआ वासुकी इंडिकस से बड़ा सांप था, लेकिन कहानियों और पुराणों में वासुकी इंडिकस को सबसे बड़ा और शक्तिशाली माना जाता है। आपको यह जानकारी कैसी लगी? अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।